आर यू ऑल्सो समवन जिसको नकल क्रैक करने की आदत है और फिर मम्मी से सुनता है कि बेटा आर्थराइटिस हो जाएगा? तो रुक जाओ, क्योंकि साइंस कुछ और कहता है। तो सच ये है कि नकल क्रैक करने से आर्थराइटिस नहीं होता है। जब हम अपनी फिंगर्स को क्रैक करते हैं तो हमारे जॉइंट्स के बीच में जो साइनोवियल फ्लूइड होता है उसमें गैस बबल्स बर्स्ट होते हैं, जिसकी वजह से हमें पॉप साउंड सुनाई देता है। ना कोई हड्डी घिसती है, ना किसी तरीके का डैमेज होता है। इवन रिसर्च भी कह चुका है कि देयर इज नो प्रूवन लिंक बिटवीन आर्थराइटिस एंड नकल क्रैकिंग। बट हाँ, अगर आपको पेन या स्वेलिंग होती है नकल्स क्रैक करने के बाद तो एक बार अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट कर लें। और ऐसे ही साइंस रिलेटेड फैक्ट्स के लिए मुझे फॉलो करें।